सब साथ कबा से है। तो किसने बताया आपको मेरे बारे में? मेरे दोस्त थे, उन्होंने बताया था अच्छा, कि वसीम शाह साहब हैं, वो मतलब ठीक कर देते सही। क्या तकलीफ है आपको, क्या प्रॉब्लम है? ये मेरे जो से यहाँ से नसें चढ़ जाती हैं, ये सारा सुन होया खड़ा, चल भी नहीं होता मुझसे। अच्छा, इसके अलावा कोई दर्द वगैरह? दर्द वगैरह भी होता है यहाँ पे कमर में, ये इस साइड पे, और गर्दन वगैरह में? और गर्दन में भी होता है, यहाँ पे भी। बाजू वगैरह सब सही है? हाँ, बाजू तो सही है। चलिए बड़ा देखते हैं, फिर आपको जो भी है जी, ट्रीटमेंट करते हैं आपकी। ठीक है, आपको लेटे ढीला रखो बिल्कुल। आपका एक पाँव छोटा, एक सीधे बड़ा है, इनको दिखा सकते हो, आप देख सकते हो। ये टांग छोटी आ रही है, ये घुटना बड़ा है, ये छोटा हो गया है। इस टांग पे आपका जोर ज्यादा रहता है। अच्छा, हाँ। ठीक है, दर्द की वजह से छोटा बड़ा हो गया है। देखते हैं। ये दर्द खत्म हो गया? ये दर्द इधर आ रहा है, ऐसे इस जगह पे, इधर भी इस साइड पे। अच्छा, ये दर्द इधर है इस जगह पे? हाँ, इधर है। इधर? हाँ, इसमें? हाँ, इसमें भी है। इधर? हाँ, इधर भी। सांस खींचो। सांस खींचो, छोड़ो। सांस खींचो, छोड़ो। अच्छा, अभी करते हैं स्पाइनल कार्ड डिकम्प्रेस। लेटो सीधा। और धीरे छोड़ो, ढीला, बिल्कुल ढीला छोड़ो। बिल्कुल ढीला छोड़ो, बिल्कुल ढीला।
अब देखो चल के दर्द वगैरह में फर्क सही है बस ये पाँव में यही है। पीछे ठीक है, पीछे नहीं आना, ठीक है, ये खड़ा रहना, मेरे ऊपर गिर जाओ। हाँ बस सही है अपने ये इस जगह ही है मामूली था। हाँ मूडी सही है। पहले तो ये सारा कुछ गलत था, मुझे मालूम नहीं हो रहा था, अब यहाँ पे भी महसूस हो रहा है। तो ये इंशाल्लाह 2-3 सेटिंग में बिल्कुल खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। 15 दिन के बाद आप दोबारा दूसरी सेटिंग कराना, जी नेक्स्ट सेक्शन के अंदर इंशाल्लाह ये सही। इम्प्रूवमेंट आ जाएगी।